अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, हमने 2 पेयर फिशर के बाई किए थे और वो हमने अपने इस ओपन एवियरी में छोड़ दिए थे और इन फिशर की वजह से हमारा काफ़ी नुकसान हो चुका है। बजीज हमारे काफ़ी स्ट्रेस में हैं और काफ़ी नुकसान हुए। तो आइए अंदर चल के देखते हैं कि हमारा क्या नुकसान इन्होंने किया है। व्यूअर्स, तो हम इस वक्त अंदर आ चुके हैं और जिस तरह मैं बात कर रहा था कि हमारे फिशर्स ने हमारा काफ़ी नुकसान किया है, तो वो इस लिहाज से है कि हमारे तकरीबन ज़्यादातर मटकियों में जो है ना अंडे थे बजीज के, और वो अभी मैं आप लोगों को अपडेट दूंगा। कल मैंने जो है ना चेक किया था कि उनमें से काफ़ी जो है ना मटकियाँ अभी खाली हैं और कुछ अंडे मैंने बेसिकली नीचे देख लिए थे, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि शायद कुछ न कुछ गड़बड़ है। तो ये एक अंडा इस वक्त आप ज़मीन पे देख सकते हैं बजीज का, इसलिए मैंने सोचा कि मैं बजीज की जो है ना एक अपडेट भी आप लोगों के साथ शेयर कर दूं और हमें अंदाज़ा भी हो जाएगा कि चक्कर क्या चल रहा है। कि हमारी मटकियाँ जो है ना अभी खाली हो चुकी हैं, उनमें कोई जो है ना अंडा नहीं है। तो आइए चेक करते हैं बजीज की प्रोग्रेस क्या है। व्यूअर्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 3 बहुत खूबसूरत चिक्स पड़े हुए हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। इस मट्टी में कुछ नहीं है। इधर भी एक चिक है और ये माशाल्लाह आलमोस्ट रेडी टू फ्लाई है। कुछ दिन और मैंने इसको यहाँ पर वेट करना होगा। ये मट्टी भी खाली है, तो इसमें भी कुछ ओहो, यहाँ पर तो कुछ गड़बड़ है। यहाँ पर हमारा एक चिक था रेड आइस का और वो मेरे ख्याल में मर चुका है। तो हम मटकी उतारेंगे और फिर चेक करेंगे कि यहाँ पर हमारे साथ क्या हुआ है। इधर भी कुछ नहीं है और ये मटकी भी खाली है। ये चेक करें, इधर भी कुछ नहीं है, इस मटकी में भी कुछ नहीं है। पहले इन सब मटकियों में जो है ना कुछ ना कुछ अंडा पड़ा हुआ था, लेकिन इस वक्त कुछ भी नहीं है। और इस मटकी को जो है ना अब हम उतारेंगे और चेक करेंगे कि यहाँ पर क्या मसला हुआ है। व्यूअर्स, तो आप देख सकते हैं काफ़ी चूंटियाँ जो है यहाँ पर आ चुकी हैं और वो इस वक्त जो है ना भागने की कोशिश कर रही हैं। तो हम चेक करेंगे। जी व्यूअर्स, तो ये मुझे लगता है कि ये फिशर्स तो इनको फीड करा रहे थे, इसलिए मैंने कुछ नहीं कहा। मैंने कहा चलें अच्छी बात है, अगर फिशर इनको फीड करा रहे हैं तो लगता है कि फिशर ने इन पर जो है ना अटैक किया है और इसको मार दिया है। तो अब जो है ना हम फिशर्स को यहाँ पर और नहीं रहने देंगे। इनके लिए इंशाल्लाह जो है ना इस जगह पे एक नया सेटअप बनाएंगे, एक नई कॉलोनी इनके लिए अलग से बना देंगे, क्योंकि इनकी वजह से काफ़ी नुकसान हो चुका है और हो भी रहा है। जी व्यूअर्स, तो यहाँ पर हम चेक करेंगे। ओह माशाल्लाह, वेरी गुड। यहाँ पर एक चिक जो है ना हैच हो चुका है और कुछ अंडा भी हमें नज़र आ रहा है। ओह, खाली है बिल्कुल। यहाँ पर भी कुछ नहीं है और यहाँ पर भी कुछ नहीं है।
यहाँ पर कुछ अंडा हमें नज़र आ रहा है और फीमेल जो है ना बाहर भाग गई है। यहाँ से भी जो है ना फीमेल बाहर आ गई है। उनको जो है ना अंदाज़ा हो गया है कि अभी ओह माशाल्लाह यहाँ पर भी जो है ना 3 एग पड़े हुए हैं माशाल्लाह। यहाँ पर 5 और इधर कुछ भी नहीं और इधर कुछ भी नहीं। व्यूअर्स इन सब मटकियों में पहले अंडे थे। ये इस साइड पे हमारे जितनी भी मटकियाँ लगी हुई हैं ये इन सब में जो है ना अंडा था, लेकिन अब नहीं है। तो ये हमारे फिशर्स इनकी वजह से जो है ना हमारा काफ़ी नुकसान हो गया है। और हमारे बर्ड्स भी मैंने देखे हैं, उनकी जो है ना कुछ की टांगे जो है ना इन्होंने काट ली थी, क्योंकि वो मटकियों के अंदर होते हैं और ये ऊपर से आके जो है ना फिर इनकी लड़ाई चल जाती है। और जो है ना हमारे बजीज काफ़ी स्ट्रेस में भी हैं, तो इनको जो है ना अब अलग करना मस्ट हो गया है। तो इंशाल्लाह इनको अलग करेंगे, इनको अलग जगह देंगे, अलग घर देंगे, तो इंशाल्लाह इनसे भी जो है ना बहुत अच्छी ब्रीड की उम्मीद है। थैंक यू व्यूअर्स।